ଆଜି ଶୁଣିବା ବିପିନ ବିହାରୀ ମିଶ୍ରଙ୍କ କ୍ଷୁଦ୍ର ଗଳ୍ପ ଗୋମତୀର ଶେଷ ହସ। ଠଣ ଗ୍ଲାସକୁ ଗ୍ଲାସ ଛୁଇଁଲା। ମିଷ୍ଟର ଦାସଙ୍କର ଏଇଟା ହେଉଛି 11th ପେଗ। ଚାଲ ଫେରିବା, ମିଷ୍ଟର ମାଲହୋତ୍ରା କହିଲେ। ଓହ ରହନା, ଆଜି ସେଲିବ୍ରେଟ କରିବା। ମିଷ୍ଟର ଦାସ ଆଜି ଚାକିରିରେ ପୁନଃ ଅବସ୍ଥାପିତ ହେବାର ଆଦେଶ ପାଇଲେ। ମଡର୍ଣ୍ଣ କ୍ଲବରେ ପାଳିତ ହୋଇଥିଲା ଏ ଆନନ୍ଦ ଉତ୍ସବ ତାଙ୍କର ବନ୍ଧୁ ମିଷ୍ଟର ମାଲହୋତ୍ରାଙ୍କ ସହିତ। ଅଧଘଣ୍ଟା ପରେ ହ୍ୱିସ୍କି ବୋତଲ ଶେଷ ହୋଇଗଲା। ଯିବା? ହଁ ଯିବା, କିନ୍ତୁ ଘରକୁ ନୁହଁ। ଘରେ କ'ଣ ଅଛି ସେଇ ପୁରୁଣା ପ୍ରଶ୍ନ। କୁଆଡ଼େ ଯାଇଥିଲ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ? ପୁଣି ମଦ ପିଇଲ? ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖରେ ନିୟମ କର, ଆଉ ପିଇବନି। ଚାଲ ଭାଇ, ଟାଉନ୍ ବାହାରେ ଟିକେ ବୁଲି ଆସିବା। ଦୁଇ ବନ୍ଧୁ ଚାଲିଲେ ସହର ବାହାରକୁ, ଖୋଲା ହାୱା ଓ ଚାନ୍ଦିନୀ ରାତି ଉପଭୋଗ କରିବାକୁ। ବ୍ରାହ୍ମଣୀ ନଦୀ ପୋଲ ଉପରେ ଗାଡ଼ି ରଖାଗଲା। ହାତ ଧରାଧରି ହୋଇ ଦୁହେଁ ପୋଲର ଫୁଟପାଥ ଉପରେ ଚାଲିଲେ। ବହୁତ ମଜା ହେଲା, କିନ୍ତୁ କିଛି ଗୋଟେ ଯୋଗାଡ଼ କରିପାରିଲନି? ଦାସ ପଚାରିଲେ। ଉତ୍ତର ଦେବା ଅବସ୍ଥାରେ ମିଷ୍ଟର ମାଲହୋତ୍ରା ନଥିଲେ, କାରଣ ନିଶାଟା ବହୁତ ଚଢ଼ିଯାଇଥିଲା। ଲଥ କିନା ବସିପଡ଼ିଲେ ଫୁଟପାଥ ଉପରେ ମିଷ୍ଟର ମାଲହୋତ୍ରା। ମୁଁ ଏଇଠି ବସିଛି, ତମେ ଯାଅ, ଥଙ୍ଗେଇ ଥଙ୍ଗେଇ କହିଲେ ସେ। ଆଗକୁ ମାଡ଼ି ଚାଲିଲେ ଦାସ ସାହେବ। ଖୋଲା ହାୱା, ଚାନ୍ଦିନୀ ରାତି, ଅଧ ବୋତଲ ସ୍କଚ୍ ହ୍ୱିସ୍କି, ଚାକିରିରେ ପୁନଃ ଅବସ୍ଥାପିତ ହେବାର ଆଦେଶ ମନକୁ ଆଜି ତାଙ୍କର ରଙ୍ଗୀନ କରିଦେଇଛି। ମାଡ଼ି ଚାଲିଛନ୍ତି ସେ ଆଗକୁ ଆଗକୁ, ସତେ ଯେମିତି ପୃଥିବୀଟାକୁ ବୁଲି ଆସିବେ ସାତ ଘେରା। ହଠାତ୍ ଝପ୍ କରି ଶବ୍ଦ ହେଲା। ଫୁଟପାଥର ସିମେଣ୍ଟ ସ୍ଲାବ୍ଟାକୁ ବୋଧେ କିଏ କାଢ଼ି ନେଇଛି, ଆଉ ଦାସ ସାହେବଙ୍କ ପାଦ ପଡ଼ିଯାଇଛି ଖାଲରେ। ତଳେ ବ୍ରାହ୍ମଣୀ ନଈ, ଏଣେ ମାଲହୋତ୍ରାଙ୍କର ହୋସ୍ ନାହିଁ। ସେ ପୋଲକୁ ଆଉଜେଇ ଗୁଣୁଗୁଣୁ କହି ଗାଇ ଚାଲିଥାନ୍ତି ବେସୁରା ଢଙ୍ଗରେ କେଉଁ ଏକ ଅଶ୍ଳୀଳ ଫିଲ୍ମ ଗୀତ। ପାଦ ତଳୁ ପୃଥିବୀଟା ଖସିଗଲା ପରି ଲାଗିଲା ଦାସ ସାହେବଙ୍କୁ। ମୁହୂର୍ତ୍ତକ ପାଇଁ ସେ ହାୱାରେ ଉଡ଼ିଲେ ଓ ତାପରେ ପାଣି, ପାଣି ତଳେ କଠିନ ମାଟି। ଡାହାଣ ଗୋଡ଼ଟା ମୋଡ଼ି ହୋଇଗଲା, ବାଁ ଗୋଡ଼ଟା ଅସମ୍ଭବ କଷ୍ଟ ହେଉଛି। ଭାଙ୍ଗିଗଲା କି? ହାମୁଡ଼ି ପଡ଼ିଲେ ଦାସ ସାହେବ। ପାଣି ବେକ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାତ୍ର ଅଛି, କୋଳଟା 10-12 ହାତ ଦୂର, ଟିକିଏ ଘୁଷୁରି ଗଲେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇ ହେବ। ଓହ, ମାଲହୋତ୍ରାଟା ଗଲା କୁଆଡ଼େ? ମନ ହେଲା ଖୁବ୍ ପାଟି କରି ଡାକିବା ପାଇଁ, କିଏ ଅଛି ଦୌଡ଼ି ଆସ, କିନ୍ତୁ ଇଏ କ'ଣ, ପାଟିଟାରେ କିଏ ଯେମିତି ତାଲା ପକାଇ ଦେଇଛି। ଚେଷ୍ଟା କଲେ ମଧ୍ୟ ପାଟିଟା ଖୋଲୁନାହିଁ, ଖାଲି ଗଁ ଗଁ ଶବ୍ଦ। ମୋତେ ବଞ୍ଚିବାକୁ ହେବ, ମୁଁ ନିଶ୍ଚୟ କୂଳରେ ପହଞ୍ଚିବି, ଘୁଷୁରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କଲେ ମିଷ୍ଟର ଦାସ, କିନ୍ତୁ ଗୋଡ଼ ଦୁଇଟା ହଲଚଲ ହେଉନି ଯେ, ଆଉ ଘୁଷୁରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କଲା ମାତ୍ରେ ନାକଟା ପାଣି ଉପରେ ବୁଡ଼ି ଶ୍ୱାସରୁଦ୍ଧ ହୋଇଯାଉଛି। ଉପର ମୁଣ୍ଡରେ ଯଦି ବର୍ଷା ହୋଇଥିବ, ପାହାଡ଼ିଆ ପାଣି ମିଶି ପାଣିର ଗଭୀରତା ବଢ଼େଇଦେବ। ଦାସ ସାହେବଙ୍କୁ ଶୀଘ୍ର କୂଳରେ ପହଞ୍ଚିବାକୁ ହେବ। ବଡ଼ କଷ୍ଟରେ ଡାହାଣ ହାତଟା ଉପରକୁ ଉଠାଇ ହଲାଇଲେ। ଦୈବାତ କାଳେ କିଏ ଦେଖିଦେବ ପରା? ନା, ରାତି 12ଟାରେ କିଏ ନଈକୂଳକୁ ଆସିବ? ପୁଣି ସେଇ ଘୁଷୁରିବାର ଚେଷ୍ଟା ଓ ଶ୍ୱାସରୋଧ। ହଠାତ୍ ଆଖି ଦୁଇଟା ତାଙ୍କର ସ୍ଥିର ହୋଇଗଲା। ନଈ ଆଡ଼କୁ ବୋଧହୁଏ କିଏ ଜଣେ ଆସୁଛି, ପାଖେଇ ଆସିଲା ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକଟିଏ ହେବ ବୋଧହୁଏ। ଚାଲି ଚାଲି ଆସୁନି, ବରଂ ଭୂଇଁ ଉପରେ ଉଡ଼ି ଉଡ଼ି ଆସୁଛି ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକଟିଏ। ନାଲି କସ୍ତା, ତା କଳା ଦେହକୁ ବେଶ ମାନୁଛି, ତେଲ ଚିକ୍କଣ ବାଳରେ ଜୁଡ଼ା ପକାଇଛି, ଦୁଇ ହାତରେ ନାଲି କାଚ, ଖାଲି ପାଦ ଓ ଫୁଙ୍ଗୁଳା ଦେହ। ହେ ଭଗବାନ, ଇଏ ଗୋମତୀ ଯେ, ଗୋମତୀ ଏଠିକି ଆସିଲା କେମିତି? ସେ ତ 10 ମାସ ହେଲା ମଲାଣି। ନା, ଏ ମୋ ମନର ଭ୍ରମ ବୋଧେ। ଦାସ ସାହେବ କୋଳାରୁ ମୁହଁ ଫେରାଇ ନେଲେ ଓ ନଈ ଆଡ଼କୁ ଭୟରେ ଶିହରି ଉଠିଲେ। ଦୁଇ ହାତ ଦୂରରେ ପାଣି ଉପରେ ଠିଆ ହୋଇଛି ଗୋମତୀ, ଆଉ ଗୋମତୀର ସରଳ ମୁହଁରେ କୁଟିଳ ହସ। ହାତ ବଢ଼ାଇଲେ ଦାସ ସାହେବ ସାହାଯ୍ୟ ପାଇଁ, ବିକଳ ନୟନରେ ଅନାଇ ରହିଲେ। ଆଶା ସତେ ଯେମିତି ସେ ହାତ ଧରି ତାଙ୍କୁ ଟାଣି ନେବ ନଈକୂଳକୁ। ମୋତେ କ୍ଷମା କର, ମୋତେ ବଞ୍ଚାଅ, କହିବାକୁ ଚାହିଁ ମଧ୍ୟ ସେ କହିପାରିଲେ ନାହିଁ। ଗୋମତୀ ଘୁଞ୍ଚି ଘୁଞ୍ଚି ଯାଉଛି ନଈ ଭିତରକୁ ଓ ମୁହଁରେ ସେହି କୁଟିଳ ହସ। ଅବସାନ୍ନ ଗୋଡ଼ ଦୁଇଟାକୁ ସମ୍ଭାଳି ଚେଷ୍ଟା କଲେ ଦାସ ସାହେବ ଗୋମତୀକୁ ଧରି ପକାଇବାକୁ, କିନ୍ତୁ ସେଦିନର ଅସହାୟା ଗୋମତୀ ଆଜି ବଡ଼ ଚଞ୍ଚଳା, କ୍ଷିପ୍ରା। ଘୁଞ୍ଚିଗଲା ସେ ବିଜୁଳି ବେଗରେ ଓ ଦାସ ସାହେବଙ୍କ ନାକ କାନରେ ପୁଣି ପାଣି ପଶିଗଲା। ନଈ ଆଡ଼ୁ ମୁହଁ ଫେରାଇଲେ କୂଳକୁ, ସେଠି ବି ଗୋମତୀ।
दास साहेबर जीवन मृत्यु मध्य एकमात्र प्रतिबंधक सते जमी गोमती किंतु से क्षणके दिशुची तो क्षणके लुचुची धरा कि छुआ देउनी। अथच यही गोमती काली गोटे हरिणी भलिया सरल आउ कनकन झीला घर सारा काम से एका संभाली नेउथिला। आदिवासी झीटर माटी ताकु दास साहेब घरे समर्पित देइथिला एही आशारे जे पेट पूरा गंडे खाइबा को पाइबो आउ दी पैसा घर को आनिबो। दास साहेब सकाळ उठि नित्यकर्म सारी अध घंटा पूजा करंती समस्त देवदेवी को साहेबाणी ओ गोमती घर काम करंती। सुमित्रा देवी गेलबसरिया गोमती जेउ दिन पुराणा साड़ीटे कि ब्लाउजटे पाए खुशी गाँववाला देखाए नाली टहटह साड़ी बोली साहेबाणी तापाई कस्ता किणी देथिले। आउ सुमित्रा देवी देथिबा ब्लाउज दी दिन पिंधिबा परे ताकु फोपाड़ी दे नाली साड़ीटे निजकु ढांकी रखे। दास साहेब घरे फाइल काम करंती ओ गोमती चा थोई देबा समय रे कपटा हाथरु नै जानती। गोमती हसी दिए साहेबटा खूब तुरतुरिया बोली किंतु साहेब को देहरे सिहरण खेल जाए गोमतीर हसरे टेरई टेरई देखती से गोमती को भोकिला आखिरे। आदिवासी पिलांको सांगरे गोमती खेली हस खुशी होईची किंतु भोकिला आखि से केबे देखिनी। साहेबाणी को से मझे मझे पचारी बाबू रागिछि कि स्वामी चरित्र रे अखंड विश्वास रखिथिबा सुमित्रा देवी बुझांती आलो मा से सब बेले गंभीर तथापि गोमती को केजाने कहीं अजणा भय लगे किंतु चाकरी छाड़ा मन हेले मार तागिदा मन पड़ जाए देख भल कम करू साहेब खुशी हेले तो बापा को चाकरी खंडे देदेब। से दिन थिला शिवरात्रि साहेबाणी बड़ी भोरु चली जी मंदिर को पूजापी चार पांच घंटा पर फेरबे। गोमती को कही था साहेब चा जलखिया करदे सका सका मलहोत्रा आसी पहुँचिले और साहेब डाकिनेले बेडरूम को दुई बंधु हसु था हो हो होई कौन गुड़े इंग्लीश रे कथबार्ता करूँगी। ट्रे रे दुई कप चा नहीं गोमती थोदेला शुण आखि बुझलु साहेब आदेश मानि आसीथिबा गोमती आखि बुझी ठिया हेला। कबाटटा बंद हेबा शब्द शुणी आखि खोलिला आज साहेब बहुत भोकिला ओ आहुरी हिंस्र देखा जाउछंती मोहलाल डररे गोमती आखि बुझीदेला। हठात चारिटा हात ताकु टेकनी खटरे पकाइदेला गोटे हात मुह बंद कला सेइटा थिला गोमतीर कुमारित्वर शेष मुहूर्त। एक अद्भुत अनुभूति परे गोमती फेरिला गाँ को ओ दुई दिन परे काम को आसिला। साहेबाणी काले रागी थे भाभी चुप रहिला। दुई मास परे हठात दिने भक भक करी बांती करी पकाइला गाँ मुंड कूओ मूल कही देखिबा पूर्वरु दास साहेब को घर को आसिला। साहेबाणी जाइथिले पड़िसा घर को ओ साहेब फाइल काम करथिले बाबू हाँ मु तो छुआर माँ हेबाकु जाउछि तु मते बाहा हेबु धेत कौन तु भाभी जे निजकु मु तो कहीं बाहा हेबी किंतु तु मो इज्जत नेलु जे तुम मानकर पुणी गोटे इज्जत तीनटा शहे टंकिया नोट बढ़े देले दास साहेब जा को डाक्टर पाख को से सब ठीक कर दबो। नाई बाबू मु टंका नेबिनी काली आम गाँव में निशाप हेब मु तो ना आउ से जो गोरा बाबू आसीथिला ता ना भी कहीदेवि आम पंचायत जदि निष्पत्ति करिबो गाँ लोके तोते तीर बिंधि देबे पड़ा पड़ा तु जानिछु पुलिस इन्स्पेक्टर एठिक आसंती मते धमकाउछु आमे पुलिस को डरुना निश्चय पंचायत को तो ना कहिबि। सामान्य आदिवासी माइकिनटे धमक दे चलीगला आउ तुम्हें किसी कलनी मालहोत्रा विरक्त हेले कौन करी पाख घर पूरा स्त्रीटा थिला आमको दिमाग रे काम नबाकु पड़िबो। दुई बंधु बहुत समय चुपचाप कथबार्ता हेले मात्र 5000 टंका खर्च करिबाकु पड़िला ओ ता आर दिन संध्यारे काश्मीरा सिंह आसी चुपचाप कानरे कहिदेगला काम हो गया साहब। गाड़ी रे बस कही नहीं चलिला काश्मीरा ताकु नईकूल को अच्छा बताओ तो केमती हेला अच्छा आपन कहिथिले ना जेमिति कथाटा मर्डर बोली जणा न पड़िबो ताकु जबरदस्त पानी भितरे बुडाई रखिलु ओ मझे मझे टेकी देउथुलु मरची ना बंचीची साली माइकिना सहज रे मरिबा जंतु नुहे पांच थर पानी रे दाबी ताकु उठेली बहुत छटपट हेला ओ लढिला
मला पूर्वर कौन कहूला मत दयाकर बाबू मत छाड़ दि मु कौन तुम नुकसान करचर कला काश्मीरा अच्छा अच्छा से दिन तो खूब जोर से कथबार्ता करूला ढेर तरीका मुझे आसी तार बुड़ी मरवाटा देखी था मालहोत्रा मंतव्य गोमती नईरे बुड़ी मरवा खबरटा खबरकगजर क्यों कोण से तीन धाड़े बाहर था इनक्वारी करी पुलिस इन्स्पेक्टर कहले एक्सीडेंटल ड्राउनिंग दास साहेब और मालहोत्रा साहेब क्लब रे सेलिब्रेट कले गोमती अध्यायर शेष कथा तीन मास परे अवश्य निजर लेडी टाइपिस्ट को असत व्यवहार देखाइबा अभियोग रे दास साहेब सस्पेंड हेले किंतु विचार रे अभियोग प्रमाणित होई परला नै समस्त बयान देले जे लेडी टाइपिस्ट कडे असत आचरण अभियोग करी सीनियर अफिसर को ब्लैकमेलिंग करे सस्पेंस आदेश प्रत्याहृत हेला ओ दास साहेब पूर्ण मुक्त विहंग आज गोमतीर सहारा खोजुची आउ तांक परी साथी मालहोत्रा साहेब फुटपाथ पर बेहोस होई पड़िछंती जणा जाउ नै ई गोमती ना आउ के गोमती को मर्डर करबा पई 5000 टंका नै काश्मीरा ठकी देलानी तो गोमती हटात इत्ते दिन पर एठी कोड़ा सिला आउ मो संगरे काहे केमती लुचकाळे खेळुची पाख को आसी हात बढाई दे पूणी घुंची जाउची दूर को दास साहेबंकर आत्मा चित्कार कला मते छाड़ी दे मते छाड़ी दे मते क्षमा कर आउ ए भूल करबे नाही चांदिनी रातिरे गोमतीर आखि दीटा केमती हिंस्र दिसिला हात दीटा लंबी आसिला दास साहेबंक मुंड उपर को अवस होई आसुथिबा शरीरटा सामान्य दाबी देले मुंडटी को आउ पानी ऊपर को रखिबा को समर्थ हेबेनी इस गोमतीटा इत्ते निर्दया से भोग्य वस्तु ताकु ग्रहण करी त्याज्य करा जाई पारे एवं आम भलिया हाकिम हुकुमांकर से उच्चिष्ट वस्तु काली मुंडटी चाहू नथिला अथच आज ना तते मते साहाज्य करबा को पड़िबो मु तो गोड़तले पड़ुची खाली मते हातटी टिके दे आउ टाणिने कूल को मु तो पंचायत आगे ठिया हेबी तोर पाप मुंडाइबि तते बाहा हेबी गोमती किंतु निरुत्तर पानी उपर डें डें चलिला दास साहेब को चारिपटे सते जेमती आउ अनेक आदिवासी झियंक संगे मिसी अंटारे हात देई ओ ढोल संगे ताल देई आगो को पछ को झुंकी से नाचुची तार फुंगुला देह ओ शरीर रो कंपन आज काहे तो शिहरण सृष्टि करूनी पार्टी आ करी यथासंभव निश्वास नेबा पई चेष्टा करूछंती दास साहेब ओ हात दिटा ऊपर को टेकी अनै रहिछंती देहटा अवस होइ आसुची मांसपेशी आउ शरीर को संभाळिबा को समर्थ नहि मुंडटा आस्ते आस्ते बुड़िबा को लागिला कळा पाद हळक शेष थर पई देखिले दास साहेब सेई कळा पादरु गोटा को धरी हातरे मोड़ी देथिले सेदिन से खट उपरे बाबू छाड़ कहुथिबा मुहटा को से बंद कर देथिले से हात दिटा धीरे धीरे बुड़ीगला ब्राह्मणी नदी रे शेष थर पई हात दिटा शून्य रे कौन गोटे धरिबा पई चेष्टा कला गोमती मुहरे से कुटिल हस